जय गुरुदेव। 3 अप्रैल सन 2003। शाम को ध्यान में दिखाई दिया कि एक विशाल वन है। उसमें मेरे बाईं तरफ एक बड़ा मकान है। उसके साइड में और भी मकान हैं जो पूर्णतया दिखाई नहीं दिए। वे सभी कुछ मिनट में आलोप हो गए और दूसरे सीन चालू हो गए। पूरे भूमंडल या यूं कहें कि जमीन से आसमान तक बहुत पतले पतले तनों वाले वृक्षों से सारा कुछ भर गया है। उन पतले वृक्षों की शाखाएं बहुत बारीक हैं और ऊपर जाकर आपस में मिल गई हैं। उन पूरे वृक्षों पर नीचे से ऊपर तक मकड़ी के जाले जैसा फैला हुआ है। इन वृक्षों में एक भी पत्ता नहीं था। ये पतले वृक्ष इतने घने, इतने सघन थे कि उनके बीच से आदमी नहीं निकल सकता। इसके अलावा क्षण क्षण में बदलते हुए दूसरे सीन दिखाई देते रहे, जिनको न तो पहचाना जा सकता है और न ही इनका वर्णन किया जा सकता है। 4 अप्रैल 2003 सुबह, दोपहर, शाम, रात में ध्यान में कुछ भी दिखाई नहीं दिया। 5 अप्रैल 2003 रात में ध्यान में केवल एक विशाल जंगल और उसमें एक किलेनुमा बिल्डिंग है तथा जंगल के क्षण क्षण में बदलते हुए सीन, ये सब दिखाई देते रहे। ये सब केवल चंद मिनटों तक ही रहे। 6 अप्रैल की सुबह परम पूज्य स्वामी जी महाराज की असीम दया कृपा से ध्यान में दिखाई दिया कि एक विशाल जंगल में अति सुंदर, बहुत बारीक, मलमल से भी हजारों गुना सुंदर फुलवारी है। उसके आगे परम पूज्य स्वामी जी महाराज विराजमान थे। उस समय जो अजीब किस्म की फुलवारी वहां शोभायमान थी, शोभा बढ़ा रही थी, वो कहने में नहीं आ सकती है और न ही लिखने में। परम पूज्य स्वामी जी महाराज का वो दृश्य चंद सेकंड तक रहा और फिर गुरु महाराज आलोप हो गए और फुलवारियों के क्षण क्षण में बदलते सीन रहे। उस फुलवारी में अति छोटे छोटे फूल जैसे लगे थे। गुरु महाराज के पीछे जो अत्यंत सुंदर छोटे छोटे फूलों वाली फुलवारी लगी थी, उसके भी क्षण क्षण में सीन बदल रहे थे। फिर वो सभी सीन आलोप हो गए और फिर मखमल रूपी हरे पेड़ पौधों के झुंड मेरे दाईं तरफ के हाथ से बाएं हाथ की तरफ बड़ी रफ्तार से चलते रहे। कुछ देर तक ये सीन चलते रहे। ये पौधे दाईं साइड से बाईं साइड की तरफ चलते, बाईं तरफ जाते ही ये सब समाप्त हो जाते। फिर एक आवाज आई कि इन सब को मनुष्य योनि मिलेगी, फिर इनको नामदान दिया जाएगा। वे मखमल रूपी पौधे चले जा रहे थे। कुछ समय तक ये क्रम बराबर चलता रहा और फिर आलोप हो गया। और फिर मेरे मुंह के सामने एक बहुत लंबी गैलरी, जिसकी लंबाई का अनुमान लगाना अति कठिन था, मीलों तक लंबी थी। वो गैलरी अत्यंत सुंदर, सुसज्जित और सैकड़ों मील लंबी थी। उसमें कुछ चहल पहल भी थी। कुछ देर में उसे देखता रहा और फिर वो आलोप हो गई और उसके क्षण क्षण में जो सीन बदल रहे थे वो भी समाप्त हो गए। फिर उस गैलरी का खुला रूप हो गया और उसके क्षण क्षण में सीन बदलते रहे, यानी वो एक बहुत लंबे चौड़े मैदान में बदल गई। मैदान बाजार में बदल गया। वो बाजार बहुत ही सुंदर था। क्षण क्षण में इसकी सुंदरता के दृश्य, सीन बदल रहे थे। फिर वो आलोप हो गए और एक रोशनी का मैदान हो गया। उसमें दूसरे सीन चालू थे। फिर मेरे मुंह के सामने मेरे से 6-7 फीट पर एक औरत खड़ी दिखाई दी। पूरे मैदान में हल्की रोशनी थी और औरत के ऊपर तेज रोशनी थी। वो औरत अत्यंत सुंदर पोशाक पंजे से लेकर चोटी तक पहने हुए थी। उसका मुंह भी ढका था। शरीर का कोई भी हिस्सा दिखाई नहीं दे रहा था। उसके दोनों हाथों में कुछ था, जैसे दोनों हाथों में लेटे हुए बच्चे को लेते हैं, उसी प्रकार उसने उन हाथों में ले रखा था।
और वो भी पूरा ढका था। वो उसे मुझे देने के लिए तैयार है, पर मैंने कोई ध्यान नहीं दिया। मैं उस औरत और दूसरे सीनों को देखने में लगा था। मैंने उसे लेने पर कोई ध्यान नहीं दिया। फिर दूसरे सीन चलते रहे, मैं उन्हें देखता रहा और फिर वो औरत भी आलोप हो गई। फिर अनंतों किस्म के अति से अति सुंदर फुलवारी के सीन क्षण क्षण में बदल कर चलते रहे। फिर मेरी आंख उलट गई और सिर के ऊपर के सीन भी दिखाई देने लगे। वहाँ भी जैसे सामने सीन दिखाई दे रहे थे, उसी प्रकार उससे भी अति से अति सुंदर सीन क्षण क्षण में बदलते दिखाई दे रहे थे। मैं उन्हें दिल भर कर देखता रहा। फिर वो सीन आलोप हो गए और एक अजीब किस्म की रोशनी हो गई। फिर उस रोशनी में फिर वही औरत प्रकट हुई, जिस प्रकार पहले प्रकट हुई थी, दोनों हाथों में पहले की तरह कुछ लिए हुए, और उस औरत के ऊपर पहले की तरह ही अजीब रोशनी थी। फिर एक आवाज़ सुनाई दी कि ये इसे तुम्हें देने के लिए आई है। मैं देखता रहा। फिर मैंने वास्तव में अपने दोनों हाथ उस औरत की तरफ उसे लेने के लिए बढ़ाए। उस औरत ने मेरी तरफ बढ़कर जो वो दोनों हाथों में लिए हुए थी मुझे दे दिया। मैंने उसे लेकर अपने सिर पर रख लिया। फिर 10-15 सेकंड बाद वो औरत आलोप हो गई। फिर तमाम भूमंडल और आकाश में अंगूर ही अंगूर लग गए। अंगूरों की लंबी ऊंची दीवार बन गई, जैसा कि मैंने इस चित्र में दिखाने की कोशिश की है। मुझे तो वो अंगूरों की तरह से लगे, बाकी गुरु महाराज जाने। जो दीवार अंगूर की बनी थी वो इतनी सुंदर थी कि कहने और लिखने में नहीं आ सकती। दीवार जो अंगूरों से बनी थी उसमें एक भी अंगूर दूसरे अंगूर पर नहीं चढ़ा था। उस दीवार की ऊंचाई न लंबाई, किसी चीज का कोई पता नहीं लग रहा था। उसी समय आंख उलट गई तो देखा कि सिर के ऊपर भी अंगूरों के गुच्छे छाए हुए हैं। उधर भी अद्भुत लीला चल रही थी। फिर अंगूरों के सीन समाप्त हो गए और दूसरे अति सुंदर फुलवारी के सीन बराबर चलते रहे काफ़ी देर तक, यानी 1.5 घंटे तक मैं उपरोक्त इन सभी सीनों को बराबर देखता रहा। गुरु महाराज की असीम कृपा रही। जय गुरुदेव।